त्रिकुटी क्या है हृदय क्या है कहाँ कैसी अवस्था है तो बाद की बातें हैं ना तीन लोग अंदर ही है बाहर कहाँ स्वभाव में ही है तीन लोग सब कुछ अंदर है बाहर कुछ भी नहीं है जब ये लोग ज्यादा जिसमें कमियां हैं वो अत उठा लें कि हम अपने बाहुबल के जोर से अपना धर्म मनवा लेंगे फिर कुछ बड़ा घमासान होने के आसार हो जाते हैं धर्मों में बड़ा टकराव ऐसा ही टकराव होने के आसार लग रहे थे जब ये राम मंदिर का झगड़ा और कोई बीफ के झगड़े कोई कहता ये कोई कहता हम ज... देखो तो कोई खाए कोई ना खाए जब हम कहते हैं जबरदस्तियाँ में ये नहीं होने देंगे ये बात नहीं कोई बर्दाश्त करेगा ये नहीं हो सकता दुनिया एक है सब अगर हम माने कि दुनिया एक करनी है ये सब इन्होंने जो अपने पब्लिक को बांधने के लिए बॉर्डर डाले हैं इनको ठगने के लिए हैं कैद किया हुआ है पब्लिक को इन्होंने हम छुड़ाएंगे इनको कैसे कोई कहीं जाओ जैसे पंछी कोई कहीं जाता कोई कहीं ना कोई बॉर्डर नहीं जो गलती करता है जहाँ उसे दो सीधी बात है कोई कहीं जाओ वही अमेरिका कह रहे है। अगर इस पे चले कुछ लोग धर्म लेके नहीं जुल्म होने देंगे हम किसी आदमी पे जो आदमी एक राज्य अलग रखता है पब्लिक पे राज करना चाहता है क्यों भी तू क्यों करना चाहते है गरीबों पे राज हम राज करने का जो सिस्टम है उसको दिमाग से ये शैतान के दिमाग की वजह राज करना परमेश्वर हम पे राज करता है सेवा करता है तुम तो उससे बड़े हो दरअसल परमेश्वर का जो सौ फीसद ही है उसमें राज करने की इच्छा प्रकट होती है राज करने की इच्छा सबसे बड़ा पाप है इसलिए धर्म के नाम पे बहुत बड़े बड़े जो जंग हुए वो महापाप थे राज राजे महापाप ही थे और क्या एक दो आदमी मार दो तो पाप है और भक्तों को मार देना कितना बड़ा पाप है एक भी भक्त अगर कत्ल होता है क्या भगवान उसे राजी होगा उस धर्म से वो भगवान का धर्म है भगवान राजी होगा उससे बूझ के अगर तुमने बताओ कहाँ कहा उसने कि जो तुम्हारी बात नहीं मानता उसे कत्ल कर दो उन्हें कब कहा इस मुद्दे पे यहां चर्चा होनी चाहिए धर्म अब चर्चा का विषय है एक ही रहेगा दो नहीं रह सकते और बैठ करो चर्चा भगवान ने कब कहा जो तुम्हारी बात नहीं मानता उसे मार दो उसे समझाओ नहीं समझता ऐसी ऐसी घूमता रहे या उसका घर है मुझे क्या तकलीफ है वो भी मेंबर है हम भी मेंबर है अगर वो इस बंधन से नहीं छुटकारा पाना चाहता संसार में रहना चाहता रहे जब तक उसकी इच्छा जब उसका मन भाल लेगा वो छोड़ देगा हमें क्या जरूरत हमें बताना समझाना फर्ज है डराना धमकाना फर्ज नहीं है ना हम किसी से डरते ना किसी को डराते वो डरा के इसम बना रहे थे ये लालच से ईसाई बना रहे हैं कोई ये धर्म नहीं है यहां आगे धर्म फेल हो गया नियत में फर्क आ गया अंतर हो गया ज्ञान के जोर से ज्ञान की शक्ति से मनाओ सबको जो मानता है ठीक है नहीं मानता नहीं जी फिर कौन सा हमारा दुश्मन है भाई तो ही अगर वो नहीं मानता तुम्हें गुस्सा क्यों आया इस बात इतना तुम्हारे अंदर कमी है कोई तो अपने अंदर देखो ये धर्म नहीं है दूसरे को धर्म जबरदस्ती बनाना उसकी आत्मा से उसकी अपनी आत्मा है उसकी अपनी इच्छा है उसे तुम बता सकते हो समझा सकते हो एक ही धर्म आज की दुनिया इस धर्म को मानेगी मानती है इसलिए भी धर्म को सबने मान लिया ज्ञान बालों का धर्म है ये मूर्ख बनाने वालों का धर्म नहीं ज्ञान बान बनाने वालों का धर्म है जगाने वालों का धर्म है ये सब कोई जगाने वालों का धर्म है जहाँ कोई कमी है तो जिसको पे जाता है वो आ जाए वो भी बताए मिल सारे मिल करो आगे बढ़ो उसमें इतराज क्या है बड़ा छोटा कौन है हाँ बुद्ध लेवल बड़ा छोटा हो सकता है किसे बुद्धि ज़्यादा हो सकती है किसे कम हो सकती है आप अपनी बुद्धि यह धर्म का विषय है अब झगड़े क्यों होते कमी है दूसरा बता रहा है। उससे ये भक्त कह रहे नंदो नंदो लोग मोखो नो मुझ में बताओ क्या कमी है जब कमी बताता है बजाय इसके के कमी कि हम समझ के कमी को दूर कर लें उसे झगड़ा ये ये भी धर्म नहीं है फिर धर्म कहां रह गया जब अपनी कमी ना निकाल के कमी बताने वाले पे ही उतर जाओ तुम जुलुम जालुम बन जाओ फिर तो भगवान पे हमला किया तुमने तो भगवान है तुम्हारा समझा रहा है तुम्हें तो गुरु है तुम्हारा समझा रहा तुम्हें वो तो तुम बुरे हो तुम्हारा भला चाहता है तुम उसमें हम लोग उसे दुश्मन मानते हो तो बुद्ध भ्रष्ट हो जाती है उन लोगों की ऐसे सोच बुद्ध को भ्रष्ट कर देती है अहंकारी की सोच है ये शाकत की सोच है ये इसलिए जो अहंकारी है लोग हैं वो इस ज्ञान के खिलाफ रहते हैं नाम के उनके अपनी इज्जत नहीं रहती फिर अहंकार छोड़ नहीं सकते वो ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਜ਼ਤ ਗਾਇ ਹੋਣ ਦਾ ਕੰਨ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਤੇ